हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं आज कोई क्रंच वीडियो नहीं लेके आई हूँ, पर आप लोगों के लिए सरप्राइज़ है। ठीक है, मैं आज आपको वो दिखाने वाली हूँ जो मैं ख़रीद के लेके आई थी। ये है रेड डायमंड, और आप गुजरात का रेड डायमंड भी बोल सकते हैं। ठीक है, ये देखिए, ये रेड और भी आपको दिखाती हूँ मैं। जो प्रॉपर रेड वाली थी उसको मैंने बचा के रखा था। ये देखिए, प्योर रेड है। ये है रेड बटर ग्रे, रेड डायमंड भी बोल सकते हैं आप लोग। रेड क्या बोलते हैं अभी जो आया है, तो रेड क्ले भी बोल सकते हैं आपको, पर ना ये रेड बटर ग्रे है। और भी मेरे पास बहुत बड़े पीसेस है, मगर वो रेड में नहीं है, ऐसे ही है। जो है मैं वो आपको दिखाने के लिए आई हूँ। सॉरी, भूल ही जा रहा है। ये रेड वाली, तो साथ में इसका टेस्ट भी कर लेंगे। ठीक है, कैसा है कैसा नहीं है, और आप एक बार देख लेंगे। ये मैं चुन चुन के लाई थी रेड वाली। कितने रेड है देखो। इसमें थोड़ा सा पर है। तो लास्ट में क्रंच भी थोड़ा सा कर ही लेंगे। ठीक है, ताकि आप लोगों को पता चले। ये मैंने आपको दिखाने के लिए रखा था। इसका क्रंच वीडियो भी आएगा, सिर्फ रेड का। कि तो इसका हम क्रंच थोड़ा सा कर लेते हैं। चलो, फैन की वजह से थोड़ी आवाज़ आ रही है।
अच्छा लगे